गुड फार्म। आज अपने पास देखिए भाई एक रामपुरी का मेल रहने वाला है। देखिए भाई प्राइस में डिटेल के साथ बताऊंगा। सबसे पहले मेरा लोकेशन पहाड़ी शरीफ चारमीनार मस्जिद मावलपल्ली रोड। मेरा नंबर देखिए भाई डिस्क्रिप्शन में रहेगा, वहाँ से मैं कॉन्टैक्ट कर ले। देखिए भाई जो एकदम एक्टिव, देखिए भाई कंडीशन वगैरह देख सकते हैं, एकदम बॉलरी स्पोर्ट्स का रेडी बच्चा है। देखिए भाई जो कोई भी टेस्टिंग करा के देना बोले तो अपन करा के दे देंगे। देखिए भाई ज़्यादा प्राइस नहीं है, देखिए भाई ऑफर में देंगे अपन इसको। देखते बहुत ही बेहतरीन है। अगर इसकी बात करते तो देखिए भाई 6 दांत फ्रेश लगाया। देखिए भाई अभी आप एकदम एक्टिव है, देख सकते हैं आप लोग, बहुत ही बेहतरीन। और देखिए भाई मैं वीडियो भी दूर से ले रहा हूँ, नज़दीक है तो मार रहा। देखिए देखते अगर जो कोई भी सामने आके चक्कर के लेके जाएंगे तो बेहतर रहेगा। देखिए भाई देखते अगर वीडियो में किसी को क्लियर नहीं दिख रहा तो सामने आके देख सकते बटन का इनके अंदर आ रहा। अगर इसकी अच्छी बात करें तो 6 दांत फ्रेश लगाया। देखिए भाई अभी 6 दांत फ्रेश लगाया। देखिए देख सकते हैं आप, रामपुरी मेंढा है। इसका प्राइस देखिए भाई 25,500 रुपये इसका आस्किंग प्राइस है। देखिए नेगोशिएबल के साथ रहेगा। देखिए जिस किसी को बना मेरा नंबर पे कांटेक्ट कर ले। देखिए भाई मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। चलिए इसी तरह से और भी सारे अपडेट देते रहूँगा। जितना हो सके चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर ले, डेली अपडेट आते रहेंगे।